So children, in this video also we'll talk about some of the very important question that might come in your exam, and it is one of the most important one. Fine. So can you see one table is given? The following diagram is a part of a periodic table of an element, and they are arranged according to their atomic number. Fine. That means it is a long form of periodic table. ठीक. चलो let's see. This is group number one. ये group number one है. ये group number two है. 3 to 12 हम पढ़ते नहीं. ठीक है, हम छोड़ देते हैं. ये ट्रांजिशन एलिमेंट्स होते हैं, हम छोड़ देते हैं. फाइन. दिस इज ग्रुप नंबर 13, दिस इज 14, दिस इज 15, दिस इज 16, दिस इज 17 एंड दिस वन इज 18. ऑलवेज राइट इन दिस वे सो दैट इट विल बी क्लियर फॉर यू. फाइन. कम टू द नेक्स्ट वन. विच एलिमेंट हैज लार्जर एटम? सो दिस इज पीरियड नंबर 1, दिस इज पीरियड नंबर 2. सो 2 पीरियड्स आर गिवन एंड ऑल द ग्रुप्स आर गिवन. फाइन. अब नाउ फर्स्ट वन, विच एलिमेंट हैज बिगर एटम, ए और एफ? दैट मीन्स दे ऑल बिलोंग टू वन पीरियड. फाइन. दे ऑल बिलोंग टू वन पीरियड. सो व्हाट वी हैव लर्न्ड दैट व्हेन वी गो फ्रॉम राइट टू लेफ्ट, द साइज ऑफ द, सी दे ऑल हैव टू शेल्स. देखो के एल, यहां पे इसकी टू टू, सो इट इज टू शेल, टू शेल, टू शेल, सबके पास टू टू शेल्स है. फाइन. सो साइज ऑफ द एटम कैसे निकालेंगे, सबके पास तो टू ही शेल्स है. सो साइज ऑफ द एटम देन विल चेक बाय व्हाट, बाय द नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन. देखो यहां पे इसका, दिस इज 2 1. फाइन. दिस इज 2 2, दिस इज 2 3, दिस इज 2 4, दिस इज 2 5, दिस इज 2 6, This is 2 7 and last is 2 8. तो किसके पास सबसे ज्यादा इलेक्ट्रॉन है, इसके पास या इसके पास? तो they have small size. Why? Because more electron, that means more compact. Whereas this has less electron, so the size is bigger. So the answer of the first one, which element has bigger atom? So answer is A. A has bigger atom because less electrons are there in the outermost shell. ठीक है बेटा, कम टू द नेक्स्ट वन. विच एलिमेंट हैज हायर वैलेंसी, के के और ओ? किसकी वैलेंसी सबसे ज्यादा है? सो फॉर फाइंडिंग वैलेंसी व्हाट टू डू, लेट्स सी. दिस इज 3. फाइन. सो इट इज, सो के, लेट्स राइट डाउन के एंड ओ. So K has atomic number 13 and O has atomic number 17. Let's write down their configuration, 2 8 3 and here 2 8 7. So how many they donate? They donate 3. Fine. And they do not donate, they accept 1. क्यों accept करेंगे? To complete their octet. So it has a valency 1 and it has a valency 3. Fine. So my correct answer is K. K has a valency 3. Why? Because it donates 3, except 1. Why? To complete their octet. Fine. जब ये 3 दे देगा तो last shell का 8 electrons हो जाएंगे. Fine. Okay. Come to the next one. Which element is more metallic? आपको पता है periodic table में right side में सारे metals हैं, left side में all non metals are there. So if they are towards right side, they are more metallic. Fine. So I is more metallic. Why? This side all metals are there, this side all non-metals are there. So my answer is I. Okay. Next, which element is non-metal? So this side metals are there, this side non-metals are there. D or G? D or G? So my correct answer is G. Why? Because non-metals are to the left side. So they are G. Next, select the letter which represent a metal of valency 2 पूछा है. What is valency 2? That means आपको metal select करना है. That means इधर की बात हो रही है, इधर की बात नहीं हो रही. आप इनमें से जिसकी valency 2 है, valency 2 means it can donate 2. कौन donate करेगा 2? So let's see this one. I has 11. So 2 8 1 configuration, so it will donate 1. Let's come to J. J has 12 configuration, so 2 8 2. So a metal which can donate, that is 2. मगर ये भी 2 donate करेगा, और ऊपर वाला देखो
लेट सी बी, बी इज फोर, दैट मीन्स टू एंड टू, सो इसके भी लास्ट शेल में टू है, सो आंसर विल बी दिस ग्रुप, ग्रुप नंबर टू, बी और जे, जिनके लास्ट शेल में टू टू इलेक्ट्रॉन्स है, ओनली दे विल डोनेट. फाइन, सो माई आंसर इज बी और जे, एनी आंसर कैन बी देयर, ठीक है, बोथ आर करेक्ट. नेक्स्ट, विच लेटर हैज नॉन मेटल वैलेंसी टू, नॉन मेटल मतलब इधर की बात हो रही है, वैलेंसी टू मीन्स दे कैन एक्सेप्ट टू. अब लेट सी, यहां से देखो, दिस इज, लेट सी, यहां से शुरू करते हैं, के के इट इज 13, फाइन, सो 283, इट विल डोनेट 3, कम टू एल, एल 284, दैट मीन्स इट कैन डोनेट और एक्सेप्ट 4, ये भी नहीं होगा, लास्ट में 2 है इसका मतलब वो 2 एक्सेप्ट करेगा. कम टू एन, एन इज 16, दैट मीन्स 286, इसका मतलब अगर ये 2 एक्सेप्ट कर लेगा तो इट बिकम 288. फाइन, ऑक्टेट इज कंप्लीट, दैट मीन्स माई करेक्ट आंसर इज दिस ग्रुप, मगर इस ग्रुप में बोथ एक्सेप्ट 2, देखो ऊपर भी 6 है और नीचे भी देखो 286, इसका मतलब दिस कैन ऑल्सो एक्सेप्ट 2, दिस विल ऑल्सो एक्सेप्ट 2. फाइन, सो आंसर विल बी एफ और एन, फाइन, आंसर विल बी एफ और एन. सो इन दिस वे चिल्ड्रेन यू कैन फाइंड आउट, इन दिस वे चिल्ड्रेन यू कैन फाइंड आउट हाउ टू सॉल्व द क्वेश्चंस व्हिच आर बेस्ड ऑन पीरियोडिक टेबल. आई होप इट इज क्लियर टू यू एंड दिस विल श्योरली हेल्प इन योर एग्जाम. थैंक यू.